भगवान जब स्त्री को बना रहे थे तब नारद जी ने कहा, आपने जो बनाया है वह बहुत ही कोमल है, तन से भी और मन से भी। क्या यह इस समाज की कठिन परेशानियों का सामना कर पाएगी? भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा, जो तुम्हें इतनी कोमल लग रही है वह अंदर से बहुत ही ताकतवर है। मैंने एक ऐसा जीव बनाया है जो सब सहन कर सकता है, सब काम कर सकता है, सबको संभाल सकता है। इनके बल पर ही तो जग चलेगा। पुरुष जो इनसे ताकतवर दिखता है वह भी इन्हीं से जन्म लेकर इन्हीं की गोद